नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो ऐसे ही दीपावली की सुबह थी। दीपावली तो बीते 2 दिन हो गए, वीडियो बना ही नहीं पाया। खासकर वीडियो बनाता भी नहीं हूँ मैं इतना। बनाने की एक ही वजह है कि लोगों से इंटरेक्शन बहुत कम हो रहा है, पर जितना भी हो रहा है अच्छा हो रहा है। कल ऐसे ही कुछ बातें हुई कुछ, और उसमें एक चीज़ मैंने सीखी जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भाई साहब, कुछ भी बोलने से पहले 1000 बार सोच लो। काहे कि वो शब्द जो है ना वो वापस नहीं आने वाले। तो ध्यान रहे, काहे कि ना ये शब्दशाली आज की डेट में सबसे बड़ा अस्त्र हो गया है शब्द। कुछ अच्छा बोलोगे तो लोग अच्छे तरीके से लेंगे, बुरा बोलोगे तो तुरंत बुरा भी मान जाएंगे, सोचेंगे बिल्कुल नहीं। मैं भी बहुत गलतियाँ कर चुका हूँ अपने इन्हीं शब्दों की वजह से। तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि भाई शब्द को समझ के बोलो। काहे कि ना रिश्ते बहुत ही कम बनते हैं आज के डेट में। जो भी बन रहे हैं उनको बहुत संभाल के रखिएगा। काहे कि ना आजकल नेटवर्किंग दुनिया है, सब पैसे के पीछे भाग रहे हैं, सब सक्सेस के पीछे भाग रहे हैं। हम जैसे कुछ चूती हैं जो ज्ञान बांट रहे हैं। ज्ञान बांट रहे हैं काहे कि अच्छा लगता है बांटना ज्ञान। ज्ञान क्या है, नॉर्मल चीज़ें हैं, बातें हैं जो अच्छी लगती है मुझे, मैं आपको बता देता हूँ। जो आपको अच्छी लगे कि हाँ कि भाई इस बारे में भी बोलो, तो मैं बोल सकता हूँ क्योंकि एक्सपीरियंस है। क्योंकि देखो भाई साहब, अभी कुछ एक देख रहा था इंटरव्यू में जिसमें नवाजुद्दीन सिद्दीकी सर बोलते हैं कि सुबह केवल 3 ही चीज़ जागती है, माँ, मेहनत और मजबूरी। तो बात तो सही है भाई। 1000% सच बोली है भाई साहब ने कि सुबह 3 ही लोग जागते हैं, माँ, मजबूरी और मेहनत। तो मजबूरी भी है क्योंकि देखो भाई, सफल सबको बनना है, हमको भी बनना है, आपको भी बनना है, जो देख रहा है उनको भी बनना है, जो नहीं देख रहा है, जो ये सब चीज़ों से दूर है, वो भी बनना चाहता है। बस सबका क्षेत्र अलग होता है। किसी को पॉपुलैरिटी चाहिए, किसी को साइलेंट पॉपुलैरिटी चाहिए, किसी को बस सक्सेस से मतलब है। पॉपुलैरिटी तो हो या ना हो, उनको कोई उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो भाई सबकी अपनी अपनी चॉइस है, बट एम सबका एक ही है, सक्सेस। तो मैं भी सक्सेस ही चाहता हूँ, मैं भी ट्राई करता रहता हूँ। क्योंकि देखो भाई, मिडिल क्लास आदमी है, ज़्यादा इतना किसी के पास न टाइम होता है कुछ इस चीज़ को समझने के लिए और ना करने के लिए। अगर करना है तो तुरंत करो, नहीं करना है तो फिर उसके बारे में सोचो ही ना। मैंने वीडियो बनाने के बारे में बहुत बार सोचा है, एक बार नहीं 1000 बार सोचा है मैंने। और स्टार्टिंग में 1-2-3 वीडियो डाला भी हूँ मैं, और डालता भी रहता हूँ मैं। क्योंकि साला जिस दिन आँख खुलती है उस दिन सोचते हैं कि आज ये डालेंगे वो डालेंगे, पर डाल नहीं पाते हैं। एक भय होता है ना कि बहुत लोग अपनी जगह बना चुके हैं, बहुत लोग इस लाइन में बहुत आगे तक जा चुके हैं, जो सबको अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, सबको अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाते हैं। हमारे देखो भाई, मोटिवेशनल स्पीकर में भी बहुत लोग आगे हैं। आप चाहे जिसको देख लो, आप अगर सर्च करोगे तो सबके, किसी के 10 मिलियन है, किसी के 20 है, किसी के 15 है, किसी के 2 हैं, किसी के 1 है। क्योंकि लोग उनको पसंद कर रहे हैं। अभी तो अपनी स्टार्टिंग है, बट ये नहीं बोल सकते कि हाँ हम उनके कंपैरिजन, हमारे पास कम नॉलेज है। भाई देखो भाई, हमारे पास नॉलेज कम हो सकता है पर अनुभव नहीं। अनुभव के मामले में देखो भाई, वो मेहनत करके आगे आए हैं, वो अभी ऐशो आराम की ज़िंदगी जी रहे हैं, तो उनको इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। अब फ़र्क पड़ता भी होगा तो हमको दिखता नहीं है। हमको तो जो दिखता है हम वही सोचते हैं कि अरे अच्छी खासी कार से उतर रहे हैं, अच्छा खासा सेटअप है, अच्छा खासी बातें कर रहे हैं, अच्छा खासा पहनावा है। और अपन तो बस देखो भाई ऐसे बैठे हैं, मोबाइल लेके रिकॉर्ड कर रहे हैं, बता रहे हैं कि क्या है क्या नहीं है। थोड़ा फ़िल्टर विल्टर लगा लिया है कि काले से थोड़ा सा हल्का सा साफ़ लगने लगे चेहरा, बिना मेकअप के भाई फ़िल्टर ही काम देता है ना।
बस कहना यही चाहेंगे, अगर आपको अच्छा लगे मेरी बातें करना और मेरे शब्द को सुनिएगा कि अपने पास ज्ञान कम हो सकता है पर अनुभव नहीं है। ये बात बहुत 100% की है, इस पे ध्यान दीजिएगा कि जितना अनुभव एक गरीब के पास हो सकता है ना कि पैसे की कीमत क्या होती है, उतना एक अमीर नहीं सोच सकता है। तो मैं यही बता सकता हूँ कि कीमत सबको होती है पैसे की, पर अपने को थोड़ा ज़्यादा है। अपन पैसे बचाते हैं, ये चीज़ लेना है 2000-4000 का है तो 2000-4000 कमाने के लिए हम कितना मेहनत करते हैं वो हम ही जान सकते हैं। कितना परिश्रम करते हैं, कितना गिड़गिड़ाते हैं, कितना पैसों की मांग करते हैं, वो चीज़ अनुभव हम ही समझ सकते हैं और कोई नहीं समझ सकता है। क्योंकि जिस पे बीतती है वही जान सकता है कि उसको उस चीज़ को पाने के लिए उसने क्या क्या किया है, क्या क्या नहीं किया है। तो बातें अगर अच्छी लगी हो भाई साहब तो प्लीज़ आगे बढ़ाइए बातों को। हम नहीं कहते कि सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कुछ भी करिए, क्योंकि बातें अच्छी लगने लगेंगी तो आप और सुनना पसंद करेंगे। आप खुद ही सब्सक्राइब करेंगे, खुद ही लाइक करेंगे, खुद ही शेयर करेंगे। क्योंकि भीख मांगी हुई चीज़ ज़्यादा दिन टिकती नहीं भाई साहब। अहंकार नहीं है, एक बात है। वैसे तो मैं बोलता ही हूँ कि अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि बहुत कुछ है भाई साहब पोटली में बोलने को, बस मौका नहीं मिल रहा है। जिस दिन मौका मिलने लगा उस दिन देखिएगा बहुत अच्छा सा सेटअप बनाएंगे, बोलेंगे और आप सुनेंगे। सो धन्यवाद। अच्छा लगे तो ज़रूर आगे बढ़ाइएगा और थोड़ा उठाइए, रिक्वेस्ट है, थोड़ा आगे बढ़ाइए, लोग हमको सुने, हम भी बोल सके ना यार कि हमारी पब्लिक हमको पहचानती है, जानती है, अच्छा हमारे बारे में सोचती है। धन्यवाद। सब खुश रहिए, मस्त रहिए, एकदम चौचक रहिए, एकदम हिला दीजिए जिस भी क्षेत्र में हैं आप लोग। बस सपोर्ट करते रहिए। बाय बाय।